क्या आपने कभी सोचा है कि स्नीजिंग यानी छींक क्यों आती है हमें? बेसिकली होता ये है कि जो डस्ट पार्टिकल्स हमारे नाक में जाते हैं तो नाक में इरिटेशन कॉज करते हैं वहाँ पे मौजूद सीलिया को। वहाँ से एक मैसेज जनरेट होकर हमारे ब्रेन में पहुँचता है ब्रेन के ब्रीदिंग सेंटर में, इसका नाम है मेडुला ऑब्लोंगेटा। मेडुला ऑब्लोंगेटा इसके रिस्पॉन्स में एक और ट्रिगरिंग रिस्पॉन्स जनरेट करता है, जिसका मैसेज आता है हमारे गले में मौजूद वोकल कॉर्ड्स और उनको क्लोज कर दिया जाता है यानी एपिग्लोटस को, जिसकी वजह से हमारे लंग्स के अंदर एक प्रेशर जनरेट होता है। और वो प्रेशर इस हद तक ज्यादा जनरेट हो जाता है कि एकदम से एक स्पैज्मोडिक कॉन्ट्रैक्शन जनरेट होती है और इमीडिएटली हवा को बाहर निकाला जाता है जैसे एपिग्लोटस ओपन होता है और डस्ट पार्टिकल्स उस रास्ते से बाहर आ जाते हैं। इसलिए हम कहते हैं छींक एक ब्लेसिंग है।